तो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में आप लोग का एक बार फिर से। तो जो अभी टाइपिंग शॉर्ट लिस्टेड आया हुआ है 45,758 लोग का, उसमें से अभी तक जो प्रथम दृष्टि में देखने में आ रहा है कि ये जो तीनों टाइपिंग है, हिंदी टाइपिंग, अंग्रेजी टाइपिंग और कंप्यूटर टंकन, इसमें से किसी में भी यस है तो उनको बुलाया गया है। ठीक है, चाहे कंप्यूटर टंकन में नो हो लेकिन हिंदी इंग्लिश में यस है तो उनको भी बुला लिया गया है। हिंदी टंकन में नो है, कंप्यूटर टंकन में यस है, उनको ही बुलाया गया है। ये सब तो अभी तक दिखाई दे रहा है। अगर इससे कुछ हट करके है तो आप लोग बताइए कमेंट में। लेकिन मैं इस वीडियो के माध्यम से ये पूछना चाहता हूँ कि क्या कोई कैंडिडेट ऐसा है जिनका कंप्यूटर संचालन और कंप्यूटर टंकन दोनों में यस है और हिंदी टंकन अंग्रेजी टंकन में नो है, समझ लीजिए, और उसके बावजूद भी उसका लिस्ट में रोल नंबर नहीं है। अगर ऐसे कोई हैं तो कमेंट ज़रा कीजिए, क्योंकि कुछ चूँकि आयोग का समझ में नहीं आ रहा है, ना नियमावली के अनुसार चल रहा है, ना विज्ञापन के अनुसार चल रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो एक बार फिर से हम यही पूछना चाहते हैं, वैसे कैंडिडेट जिनका कंप्यूटर संचालन कंप्यूटर टंकन येस हो और हिंदी टंकन अंग्रेजी टंकन दोनों में नो हो, उसके बावजूद भी, यानी कि हिंदी टंकन अंग्रेजी टंकन नो लेकिन कंप्यूटर संचालन कंप्यूटर टंकन येस है, उसके बावजूद भी लिस्ट में रोल नंबर नहीं है, तो ऐसा कोई कैंडिडेट हैं तो वे ज़रूर कमेंट करेंगे। धन्यवाद।